देखो यहाँ पे जो कोई भी हो, ये आपकी जगह है। बाकी तो दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल KR ब्लॉग 18 में, और बहुत बहुत स्वागत करता है आपका भाई KR। दोस्तों हम आ चुके हैं आज यार एक ऐसी लोकेशन पे जिसकी मुझे खुद की यार काफ़ी ज़्यादा दिल में चाहत थी कि मैं उस जगह का इन्वेस्टिगेशन करूं यार, और कमेंट भी काफ़ी ज़्यादा आए थे यार इंस्टाग्राम पे। लेकिन मैंने यार एक टारगेट दिया था भाई, लेकिन वो टारगेट अभी तक पूरा हुआ नहीं। तो हम और उदय भाई ने यार डिसाइड किया कि चलो अभी यार 400 सब्सक्राइबर हुए हैं भाई, तो इसी पे यार हम अपना काम कर लेते हैं भाई। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ आज एक कब्रिस्तान की। आप लोग को शायद दिख रहा होगा यहाँ से कब्र वगैरह, उदय भाई दिख रहा है कैमरे पे? थोड़ा थोड़ा दिख रहा है। तो दोस्तों मैं पहुँच चुका हूँ आज एक कब्रिस्तान पे, ठीक। अपने साथ उदय भाई कैमरे पे, अपने साथ किशोर भाई आए हुए हैं। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है यार हर जगह शेयर कर देना भाई, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पे, और चैनल को यार सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपके लिए इतना ज़्यादा रिस्क लेते हैं भाई। और दोस्तों आज हम 3 जने आए हुए भाई। मैंने और भी यार 2-3 भाई को बोला था अपने साथ आने के लिए, लेकिन उन्होंने यार साफ मना कर दिया। यहाँ की स्टोरी कुछ इस तरह का है कि भाई यहाँ पे दोस्तों यार रोने की आवाज़ें आती है भाई रात को, इंसान की, बच्चों की। तो उसी का इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आपका भाई पहुँच चुका है। तो चलते आगे, चल के देखते हैं पूरा घूम के, और क्या हमें कोई भी चीज़ें सुनाई देती है या फिर किसी का यार होने का हमें आभास होता है, पूरा फील होता है भाई। हम तो यार सोचे थे एक बार कि आधा रास्ता से भाई लौट के वापस चल रहे, लेकिन फिर सोचा यार जब आ गए हैं तो इन्वेस्टिगेशन कर ही लेते हैं। दोस्तों बताते बताते यार मेरे खुद के यार रोंगटे खड़ा हो रखे भाई। मुझे बार बार ऐसा लग रहा है सर वहाँ से कोई चीज़ें यार झाँक रही है हमें। तो दोस्तों कुछ चीज़ों को यार आज इग्नोर करेंगे, आगे बढ़ेंगे। आप सभी से बस एक ही रिक्वेस्ट है यार कि जल्दी से अपना टारगेट पूरा कर दो भाई। और दोस्तों आज मैं इस जगह पर आया हुआ हूँ, मुझे भाई बार बार लग रहा है हमें यहाँ से कोई यार देख रहा है। दोस्तों मेरा यार किसी की भावना को ठेस पहुँचाने का कोई उद्देश्य नहीं है, तो यार माइंडली मत लेना। तो आ जाओ देखो, और इस वर्ड का यूज़ नहीं करेंगे फिर दोबारा, ठीक। दोस्तों ये पूरा है, तो जितना जल्दी हो सके यहाँ से यार इन्वेस्टिगेशन करके निकल जाऊँ। उधर भाई हिल तो देख सकते, बाकी सेफ्टी, फुल सेफ्टी के साथ आया हुआ हूँ। थोड़ा फिर दोस्तों मैं यार सूझ नहीं खोल सकता हूँ भाई, तो आप सभी से क्षमा चाहता हूँ, क्योंकि कंकर पत्थर काफ़ी ज़्यादा हो रखा है भाई। तो पैर में ऐसे पहले यार चोट लगी है हुई है। दोस्तों डर लगना यार स्टार्ट हो गए भाई, सही भी करना, अगले वीडियो में तो दिखाए थे। दोस्तों डर के मारे यार आवाज़ नहीं निकल रही है भाई। बहुत से खतरनाक जगह है। और थोड़ा पैर संभाल के रखना, हो सकता है कहीं पे कब्र हो यार, पैर ना लगे। हिम्मत रखना, ठीक, हिम्मत से काम लेना। अगर हम डरेंगे भाई तो यहाँ पे जो भी चीज़ होगा यार वो हम पे हावी होने की कोशिश करेगी, तो डरना नहीं है, ठीक। उधर भाई और चारों तरफ भी करना। देख सकते हैं दोस्तों आसपास एक भी आप लोगों को लाइटें नहीं दिखेगी यार। और यहाँ पे कुछ कब्रें हैं, उधर भी आ जा पास जा रहे हैं। उधर भाई बस ठीक से भी लो, ठीक ठीक। दोस्तों देख सकते हैं यार कब्रें हैं यहाँ पे, और मेरा यार किसी की भावना को ठेस पहुँचाने का कोई उद्देश्य नहीं है यार। दोस्तों बेचैनी से काफ़ी हो रखा है यार इस जगह पे आते ही, और कुछ देर वेट करेंगे। क्या चीज़ें हमें भी किसी की आवाज़ आती है रोने की। दोस्तों जब मैं यार वहाँ इंट्रो कर रहा था भाई, तो इस साइड से लग रहा है यार कोई चीज़ें हमें झांक के देख रही है भाई। उधर भाई उस साइड व्यू करना, उस साइड किस साइड भाई? वहाँ चलो
कोई जैसे कि पार हो रहा है इस यहाँ से। दोस्तों सच में लगा यार इस जगह पे झाड़ी पे। झाड़ी में हाँ उदय भाई क्या भाई? दोस्तों उस साइड से यार शेर की आवाज़ें आने लगी भाई। लाइट थोड़ा डाउन कर, लाइट नीचे कर, लाइट नीचे। दोस्तों थोड़ा सेंसिटिव एरिया। उधर भी इतना डाउन मत करो यार, डर लग रहा था। पास थोड़ा व्यू ठीक से लो। हमने तो कोई आया। व्यू तो ठीक से ही लेंगे यार। देखो यहाँ पे जो कोई भी हो, ये आपकी जगह है। बाकी चाहते हैं हम इतने रात को आपकी जगह पे आए हैं, हमें क्षमा करें। और यहाँ आने का मेरा कोई भी गलत इरादा, कोई गलत मकसद नहीं है। उदय भाई ओ भाई मेढक यार वहाँ से वहीं से आ रहे थे यार। उसको देख इधर में। इधर मत जाओ दोस्तों। उदय भाई इस साइड का व्यू लो, इस साइड। दोस्तों मैं यार पूरा नर्वस हो चुका हूँ भाई, क्या बोलो क्या नहीं यार, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है इस वक्त। और 3 बंदे आए हैं फिर भी इतना ज़्यादा डर। दोस्तों आवाज़ें आने शुरू हो गई थी भाई, वहाँ पे लगा कसम से कि कोई ना यार कोई चीज़ पार हो रही अपने। और एक राउंड यहाँ से देखते हैं, उसके बाद निकलेंगे। ठीक, ज़्यादा दूर मत रहो ठीक। वहाँ पे मोमबत्ती वगैरह जला रखते हैं भाई। डाउन करके रहना ठीक। दोस्तों पूरा का पूरा सेंसिटिव एरिया है और डर के मारे मैं हकला रहा हूँ और आवाज़ तो नहीं निकल रही है भाई, ना के बराबर। आया थोड़ा घूमते उसके बाद यहाँ से निकलेंगे ठीक। आवाज़ ही साइड से उधर लाइट लाइट कब रहे दोस्तों, ये सभी यार कब रहे ठीक। तो पैर थोड़ा संभाल के रखना दोस्तों। डर के मारे यार हमारी जो कंडीशन हो रखी है भाई, आवाजें नहीं निकल रही। सच बताऊं तो यार कुछ बोला नहीं जा रहा है। क्या करो क्या ना करो यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा। और अभी भी दोस्तों वैसा ही है कंडीशन। तो बार बार ये मेढक अपने पास आ रही है ना। हाँ भाई दोस्तों ये मेढक यार उस जगह से बार बार हम जिधर जा रहे हैं यार उसी साइड आ रही है। वहाँ वहाँ कुछ है क्या, वहाँ उस जगह पे देख। क्या यहाँ पे कोई भी नेगेटिव एनर्जी हो? जो अपने होने का हमें एहसास दिला सकते हो, हमें बिना नुकसान पहुंचाए हुए। दोस्तों जब यार इस साइड आ रहा हूँ तो ये लग रहा है कोई नहीं। जब मैं इस जगह पे आ जाता हूँ फिर बार बार लगता है कि वहाँ से कोई चीज़ें हमें झांक रही है भाई। एक बार इस साइड आके चल। ओ भाई भाई मेढक क्या बोल रहा है भाई? ठीक, वो अपने जगह में रहो। ये क्या बोलना चाह रहा है लगता है। दोस्तों यहाँ से निकलेंगे भाई, क्योंकि गांव के बंदे को यार मालूम चल चुका है कि हम यहाँ पे आए हुए। अगर गांव के बंदे आ जाएंगे भाई तो लफड़ा बढ़ सकते हैं और मैं नहीं चाहता हूँ कि किसी तरह का कोई हमें प्रॉब्लम हो। चलो भाई चलो। पे जो कुछ भी हो आप अपने जगह पे रहो, आप हमारे पीछे ना आए, ये आपकी जगह, आप यहाँ पे रहो। दोस्तों उस यार मेढक को बार बार लगा कि हमारे आसपास ही घूम रही थी ना। हाँ भाई तो यहाँ से निकले क्या? चलो भाई चलो चलो। निकलो। ठीक है दोस्तों, यहाँ से निकल रहे यार। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।